क्या तुमने सोचा जब भी हमें भूख लगती है तो हमारा पेट ये गुड़गुड़ की आवाजें क्यों करने लगता है? मतलब ये आवाज है किस चीज की? तो देखो हमारे शरीर में नॉर्मल तरीके से ऐसे इधर से उधर चीजें नहीं जाती, ऐसे कुछ कंट्रैक्शन होके यानी दबाव से जाती है। ये आवाज हमारे स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन की मूवमेंट की वजह से आती है। यानी जब भी हम इधर उधर अपनी बॉडी को मूव करते हैं ये आवाज हर टाइम हमारे पेट में से आती है, लेकिन जब भी हम कुछ खाते हैं उस खाने की वजह से ये आवाज थोड़ी कम हो जाती है, यानी दबाव की वजह से हमें सुनाई नहीं देती। लेकिन जब हमारा पेट खाली हो जाता है सिर्फ हवा और पानी के अलावा हमारे पेट में कुछ नहीं होता, और जब हमारी स्टमक और हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन थोड़ा बचा कुचा खाना बाहर निकाल रहे होते हैं तब ये आवाज आनी शुरू हो जाती है। और जब हमारा पेट पूरा खाली हो जाता है तो ये आवाज पूरी बढ़ जाती है, और कई बार तो इतनी आवाज आती है कि पता नहीं चलता इसकी है जा। भाई 100 सब्सक्राइबर हो गए, आगे भी लाइक और सब्सक्राइब।